नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल द एग्जाम डोर पे आपका स्वागत है। और हम आपके साथ एक नई वीडियो के साथ वापस आ चुके हैं जो अलजेब्रा का अपना फोर्थ पार्ट होगा। ठीक है, हमने 3 पार्ट देख लिए और अगर आपको ये है कि थोड़ा सा मतलब पहले की वीडियो आपको देखनी चाहिए, हमारा जो 3 पार्ट है वो आपको देखना चाहिए। ठीक है, और जिसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, आज की वीडियो जो है वो क्वेश्चन हमने देखे थे पहली बार, वो कहाँ पे देखे थे? 2017 CGL मेंस। ठीक है, ओके, एक एक क्वेश्चन आया था। ठीक है, और उसी क्वेश्चन के हिसाब से मैंने उनको थोड़ा सा चेंज किया है। ठीक है, अब देखिए वो क्वेश्चन कैसे हमें बताते हैं कि हाँ हमें लेवल को थोड़ा सा अप करने की जरूरत है। जो हमारा अलजेब्रा अभी तक हम पढ़ रहे थे बुक्स में, जो अलजेब्रा है उसको थोड़ा सा लेवल को अप करने की जरूरत है। ठीक है, उनको ही हमने क्वेश्चंस को थोड़ा सा चेंज करके आपके लिए बनाया। ठीक है, चलिए तो मैं आपके लिए पहला क्वेश्चन जो है वो लिख देता हूं। ठीक है, पहला क्वेश्चन हमारे लिए क्या है? देखिए, आपको बोला गया x प्लस 1/x इज इक्वल टू 3। ठीक है, फिर आपसे ये पूछ लिया गया x की पावर 9 प्लस x की पावर 7 माइनस 47 x की पावर 5 माइनस 47 x की पावर 3, ये आपके पास क्या होगा? देखिए, अगर आपने बेसिक्स को ढंग से पढ़ा है, इसीलिए आपको बोला जाता है हमेशा कि बेसिक्स को आपको ढंग से पढ़ना चाहिए। ठीक है, अगर आपने बेसिक्स को ढंग से पढ़ा है, इस क्वेश्चन को आपको कैसे पता चलेगा कि ये क्वेश्चन इसी तरीके से होगा? पहली बात तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पे भी 47 है आपके पास और यहाँ पे भी आपके पास क्या है? 47, दोनों जगह एक जैसी वैल्यू है। ठीक है, अब एक बात देखिए, क्या इसको इससे रिलेट कर सकते हैं क्या? 47 यहाँ पे भी 47 है, यहाँ पे भी 47 है, लेकिन यहाँ पे x प्लस 1/x इज इक्वल टू 3 दिया गया है, तो क्या ये रिलेट हो सकता है क्या? हाँ, रिलेट हो सकता है। आप बोलेंगे कि सर इसको अगर रिलेट करेंगे ना, तो आप अगर मेरी पीछे की वीडियो आपने देखी है तो हमने अगर देखा था तो अगर हमें यहां से x² प्लस 1/x² निकालना हो तो हम क्या करेंगे? 3 का स्क्वायर माइनस 2। ठीक है, 3 का स्क्वायर माइनस 2 करेंगे तो ये कितना आ जाएगा? 7 आ जाएगा। उसी के साथ अगर अब हमें देखिए यहाँ पे 7 आ गया, अगर मैं यहाँ से x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 करूंगा तो आप बोलेंगे कि सर ये हो जाएगा 7 का स्क्वायर माइनस 2 और 7 का स्क्वायर 49 होता है। 49 में से 2 गए, कितने बच गए आपके पास? 47 बच गए। ठीक है, इसका मतलब हमें दिख गया कि हाँ 47 यहाँ पे है और 47 हमने x प्लस 1/x से इज इक्वल टू 3 से हमने 47 निकाल लिया। ठीक है, और ये क्या निकला है? x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4। ठीक है, तो देखिए अब ये जो चीज है ना, अब मैंने आपको बताया 47 दिख रहा है, हमने ये देख लिया। ठीक है, अब हमें कैसे आइडिया लगेगा कि यहाँ पे 47 जो है 4 की पावर है वही हो सकता है इसके हिसाब से? तो आप देखेंगे कि यहाँ पे 9 था, x की पावर कितनी है? 9, और यहाँ पे x की पावर कितनी है? 5। दोनों में डिफरेंस कितने का है? 4 का है। उसी तरीके से अगर x की पावर 7 और x की पावर 3 देखें तो आप बोलेंगे यहाँ पे भी डिफरेंस कितने का है आपके पास? 4 है नहीं। इसका मतलब ये x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 का हिसाब किताब थोड़ा सा हो सकता है। देखिए, आपको थोड़ा सा एडवांस होना पड़ेगा, थोड़ा सा सीखना पड़ेगा इस चीज से। तो आपने यहाँ पे बोला कि इसको अगर मैं एक तरफ रख दूं, एक बार मैं अपने क्वेश्चन को देखता हूं, तो आप बोलेंगे कि x की पावर 5 अगर इसमें से कॉमन ले लूं तो यहाँ पे क्या बचेगा आपके पास? यहाँ पे बचेगा x की पावर 4 माइनस 47। ठीक है, x की पावर 4 माइनस 47। उसी तरीके से अगर मैं इन दोनों देखिए, इन दोनों में अगर मैं x की पावर 3, क्योंकि मेरे को x की पावर 4 तो बचाना ही बचाना है, तो x की पावर 3 अगर मैं कॉमन ले लूं तो 7 की में से x की 3 कॉमन लेंगे तो आपके पास क्या बच जाएगा? x की पावर 4 माइनस 47। अरे बचेगा यहाँ नीचे,
ठीक है, तो आप बोलेंगे कि हाँ ये बन गया। अब आपको पता है कि ऐसी अगर चीजें आपके पास बन जाए तो आप सीधा सीधा क्या करते हैं, इसी को अगर सिंप्लीफाई करना चाहे तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं x की पावर 4 प्लस x की पावर 3, और यहां पे लिख सकता हूं x की पावर 4 माइनस 47, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, तो अब एक बात बताइए, अब यहाँ पे आपको पता है कि x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 इज इक्वल टू क्या है, 47 है। ठीक है, अगर मैं 47 को थोड़ा इधर ले आऊं, इसको इधर ले जाऊं, तो क्या ये ऐसे बन जाएगा क्या, x की पावर 4 माइनस 47 इज इक्वल टू 1 अपॉन x की पावर 4, हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। ठीक है, तो आप बोलेंगे कि इसकी जगह मैं माइनस 1 अपॉन एक्स की पावर 4 रख सकता हूं, और माइनस 1 अपॉन एक्स की पावर 4 रखूंगा तो यहाँ पे इसकी जगह मैंने यहाँ पे माइनस 1 अपॉन एक्स की जगह माइनस 1 अपॉन एक्स की पावर 4 रख दिया है इसके मल्टीप्लीकेशन में। माइनस को एक बार छोड़ रहा हूं क्योंकि इसको आगे ले लेते हैं, भाई माइनस मल्टीप्लाई में हो रहा तो इसको आगे ले लेते हैं। अब आप बोलेंगे कि अगर इसको इसमें से मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस तो बाहर रह जाएगा, रह जाएगा नहीं रह जाएगा, x की पावर 5 ऊपर है, x की पावर 4 नीचे, कितना बच जाएगा, x बच जाएगा, प्लस x की पावर 3 ऊपर है, x की पावर 4 नीचे, 1 अपॉन x बच जाएगा। अरे बचेगा या नहीं बचेगा। ठीक है, तो हमारा टोटल यहां से सिंप्लीफाई करके लास्ट में क्या बचा है, माइनस एक्स प्लस 1 अपॉन एक्स बच गया आपके पास। अब माइनस 1 अपॉन एक्स बच गया, एक्स प्लस 1 अपॉन एक्स बच गया, और यही वैल्यू आपको दी गई है x प्लस 1 अपॉन एक्स इज इक्वल टू 3। इसका मतलब इसकी वैल्यू कितनी होगी आपके पास, माइनस हो गई या नहीं होगी। ठीक है, तो इसी तरीके से हम इस क्वेश्चन को यहाँ पे सोल्व कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको इसी तरीके से समझना पड़ेगा कि यहाँ पे 47 है और डिफरेंस यहाँ पे 4 का आ रहा है, तो एक बार यहाँ पे 4 देख लीजिए कि 4 कितना बन रहा है, हाँ 47 बन रहा है। अगर 47 बन रहा है तो इसका मतलब यहाँ पे हमें क्या यूज करना है, x की पावर 4 यूज करना है। हमें x की पावर 4 को देखना है कि कैसे बनेगा या कैसे नहीं बनेगा। ठीक है, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ठीक है, अब इसी तरीके से हम एक क्वेश्चन और लेते हैं हमारा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसी तरीके से अभी मैं इसको, यही क्वेश्चन है, ठीक है, यहीं से स्टार्टिंग करते हैं। इसको हटा रहा हूं क्योंकि आपको ये चीज तो पता चली गई होगी। एट लास्ट हमारे पास आपको पता है, इसको छोड़ देता हूं मैं एक बार। ठीक है, नया क्वेश्चन जो लिख रहे हैं वो हमारे पास क्या होगा, आपके पास देखिए, x की पावर 11 माइनस 47 x की पावर 7, ठीक है, प्लस x की पावर 5 माइनस 47x, ये पूछ लिया। ठीक है, अब इसी में सीजीएल मेंस में यही दिक्कत थी कि इतनी बड़ी बड़ी पावर देके ये दिया गया था। पहले क्या पूछते थे, x प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 बताइए। ठीक है, लेकिन अब क्या हुआ कि x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 डायरेक्टली नहीं पूछा, इनडायरेक्टली x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 आपसे पूछा गया है। ठीक है, अब ये आपको यूज करना है इसी चीज में। ठीक है, तो इसी चीज में यूज करना, आपको वापस वही दिख रहा है, 47 दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पे 47 दिख रहा है, आपको 4 का डिफरेंस दिख रहा है, दोनों में ही 4 का डिफरेंस है। अब 4 का डिफरेंस वही चीज हमें करनी है वापस। आपको पता है कि x की पावर 4 माइनस 47 इज इक्वल टू हम क्या लेंगे, 1 अपॉन x की पावर 4 लेंगे या नहीं लेंगे। ठीक है, तो आपने यहाँ पे x की पावर 7 लिया, यहाँ पे x की पावर 7 लिया, तो ये x की पावर 4 माइनस 11 आ गया आपके पास। ठीक है, सॉरी 47 आ गया आपके पास। यहीं पे आपने x कॉमन ले लिया, x कॉमन ले लिया, तो ये x की पावर 4 माइनस 47 बच गया आपके पास। बचा है नहीं बचा, वापस इसको सोल्व करेंगे, x की पावर 7 प्लस x हो गया, x की पावर 4 माइनस 47 हो गया आपके पास। अब आपको पता है कि माइनस माइनस आगे ले लेते हैं क्योंकि ये माइनस यहीं पे पहले ही आगे ले लेते हैं, 1 अपॉन x की पावर 4 लेते हैं। ठीक है, 1 अपॉन x की पावर 4 लेंगे तो आप बोलेंगे माइनस x की पावर 3 प्लस 1 अपॉन x की पावर 3। इसका मतलब इसमें कुछ नहीं था। एट लास्ट देखिए, मैंने आपको अभी बताया, इसने डायरेक्टली कुछ नहीं पूछा, इसने इनडायरेक्टली चीजों को आपसे पूछा है। इनडायरेक्टली आपसे क्या पूछा, देखो पहले क्या पूछते थे, x प्लस 1 अपॉन x की पावर x इज इक्वल टू 3, और आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता था x की पावर 3 प्लस 1 अपॉन x की पावर 3। लेकिन अब की बार इसने क्या किया, पूछा तो यही, लेकिन क्वेश्चन आपको अलग दे दिया। अब आपको पता है x की पावर 3 प्लस 1 अपॉन x की पावर 3 कैसे निकालते हैं। देखिए x प्लस 1 अपॉन x इज इक्वल टू 3 है, तो आपको पता है माइनस तो बाहर ले लेते हैं। ये कैसे निकलेगा, आपको पता है अगर x प्लस 1 अपॉन x प्लस 1 अपॉन x इज इक्वल टू a है, तो
एक्स की क्यूब प्लस 1 अपॉन एक्स की क्यूब अगर हमें निकालनी है तो आप बोलेंगे ए की क्यूब माइनस 3a निकलेगी। ठीक है, तो a की क्यूब माइनस 3a यहीं पे कर देंगे, 3 की क्यूब माइनस 3 इंटू 3, तो आप बोलेंगे 3 की क्यूब कितनी होती है 27 माइनस 3 इंटू 3 9 हो गया। तो आपने बोला कि ये कितना बच गया 18 बच गया। इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो आपके पास -18 इसका आंसर हो जाए। ठीक है, इसी तरीके से हमें चीजों को समझना है। ठीक है, अब इसी के ये 47 दिया आपको। ठीक है, 47। अब मैं आपको बताता हूं कि हाँ ठीक है, अभी हम दूसरी वैल्यू ले लेते हैं। अभी हमने 2 क्वेश्चन इस वैल्यू से देख लिए। ठीक है, इस वैल्यू से 2 क्वेश्चन ले लिए। अभी आगे वाली वैल्यू जो है वो हम थोड़ी चेंज कर देते हैं और क्वेश्चन भी आपके चेंज कर रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन जो चेंज कर रहे हैं वो देखिए कैसे होगा। देखिए आपको कैसे दे सकता है, जो नया क्वेश्चन है वो कैसे दे सकता है, आपको बोलेगा x + 1 अपॉन x = 11 बोल दिया। ठीक है, और फिर आपसे पूछ लिया x की पावर 6 माइनस 119 x की पावर 4 प्लस x² माइनस 119। आपसे ये पूछ लिया कि इसका आपको वैल्यू बतानी है। अब एक बात बताइए, 11 दिख रहा है, यहाँ पे 119 दिख रहा है। अगर आपने बेसिक अच्छे से किया है, आपको वैल्यूज पता है, तो आप सीधा बोलेंगे कि सर अगर हम x² प्लस 1 अपॉन x² करते हैं तो ये आ जाएगा 11² माइनस 2 और ये होता है 119। अब x² प्लस 1 अपॉन x², अब x² प्लस 1 अपॉन x² मुझे कैसे पता चला? आपने बोला कि यहाँ पे 2 का डिफरेंस है और यहाँ पे भी कितने का डिफरेंस है, वैल्यू का 2 का डिफरेंस है। ठीक है, इसका मतलब x² प्लस 1 अपॉन x² सबसे पहले देखना बनता है। ठीक है, पहले सबसे, कोई जरूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, लेकिन सबसे पहले यही देखना बनता है कि यहाँ पे भी 2 का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पे भी 2 का डिफरेंस आ रहा है। इसका मतलब सबसे पहले हमें क्या देखना है, स्क्वायर ही देखना है। और स्क्वायर देखते ही आपको पता चल गया 119 हो गया। कोई बात नहीं, x की पावर 4 कॉमन ले लेते हैं, x² माइनस 119, और उसी तरीके से यहाँ पे कुछ भी कॉमन आने की जरूरत नहीं है, एक कॉमन आएगा x² माइनस 119। इसका मतलब ये क्या बन गया, x की 4 प्लस 1 इंटू x² माइनस 119। अब यही पता है, इसको हटा देंगे और यहाँ पे क्या रख लेंगे, देखो आपको पता है x² माइनस 119 = 1 अपॉन x² रखा जाएगा, वो भी माइनस का। ठीक है, तो माइनस आगे आ जाएगा, पहले ही आगे आ जाएगा। यहाँ पे 1 अपॉन x² की जब मैं गुणा करूंगा तो ऊपर बच जाएगा x² और 1 से गुणा करूंगा तो ये भी क्या हो जाएगा 1 अपॉन x²। प्लस में है क्योंकि माइनस मैंने पहले ही बार ले लिया। अब आपको पता है x प्लस 1 अपॉन x = 11 है, हमें x² प्लस 1 अपॉन x² निकालना और वो वैल्यू हमने पहले ही निकाल रखी है। और ये क्या है 119, तो माइनस पहले ही था और 119 हमारा क्या हो गया यहाँ पे आंसर हो गया। इस तरीके से हम इन चीजों को सॉल्व कर सकते हैं। कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, तो इसी तरीके से हमें सॉल्व करना है। इसी वैल्यू के ऊपर इसी को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। ठीक है, और दूसरा मैं आपको वैल्यूज इसीलिए चेंज करके दिखा रहा हूं क्योंकि देखिए फ्रीक्वेंटली अब ये क्वेश्चन जो है वो सीजीएल सीपीओ हर जगह पूछे जा रहा है। इसका मतलब किसी भी एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। भाई अगर सेंट्रल लेवल के एग्जाम में है तो आपके स्टेट लेवल के एग्जाम में भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, तो देखिए हम इसी सिनेरियो को थोड़ा सा इन्हीं क्वेश्चंस को चेंज कर रहे हैं। ठीक है, आपको एक क्वेश्चन इस पे और करवा रहा हूं मैं। ठीक है, देखिए इसको थोड़ा चेंज कर रहा हूं, क्वेश्चंस को ही चेंज कर देते हैं। ठीक है, आपसे बोला गया x की पावर 10 माइनस 1298 x की पावर 7 प्लस x² माइनस 1298 डिवाइडेड बाय x = व्हाट। ठीक है, अब आपने बोला कि x की 10 माइनस 1298 x की 7 प्लस x² माइनस 1298 डिवाइडेड बाय x आपके पास है। अब आप बोलेंगे सर इसको कैसे देखेंगे? अब सिंपल सा है, वैसे का वैसे देखिए, एक जैसी चीजें नहीं दिख रही है क्या? और एक जैसी चीजें अगर दिख रही है तो हमने यहां पे देखा कि पहले 1298 कैसे देख सकते हैं और वो कैसे पता चलेगा? आपने देखा कि यहाँ डिफरेंस कितने का है, 3 का है। अच्छा, अब देखिए कंफ्यूजन थोड़ा सा कुछ बच्चों को यहाँ हो सकता है और यहाँ होना नहीं चाहिए। देखिए x² यहाँ पे है और यहाँ पे x है, x डिवाइड में है। डिवाइड में अगर मैं नहीं लिखता हूं, सिंपल सा इसको डिवाइड में अगर नहीं लिखे तो x की पावर -1 है। ठीक है, x की पावर -1 है तो डिफरेंस देखो 2 प्लस में 1 माइनस में डिफरेंस कितना हो गया? वापस 3 का डिफरेंस हो गया। वापस कितना हो गया? 3 का डिफरेंस हो गया। देखिए यही तो कंफ्यूजन करने के लिए यहाँ पे ऐसे डिवाइड में x दिया गया है।
ठीक है। तो यहाँ पे 3 का डिफरेंस हो गया, तो इसका मतलब पहले हम इसका 3 देख लेते हैं। 3 देखेंगे तो एक्स की क्यूब प्लस 1/x की क्यूब इज इक्वल टू, आपको पता है अभी मैंने बताया यही चीज है, तो 11 का क्यूब माइनस 3 इंटू 11। 11 का क्यूब कितना होता है 1331 माइनस 33, कितना बच गया आपके पास 1298 आपके पास बच गया। इसका मतलब अगर हम देखते हैं कि x क्यूब प्लस 1/x क्यूब इज इक्वल टू 1298 है आपके पास, तो हमें पहले एक बार क्यूब देख लेते हैं। तो x की पावर 7 अगर मैं कॉमन लूं तो यहाँ पे हो गया x की क्यूब माइनस 1298 प्लस, यहाँ पे अब एक बात बताइए क्या कॉमन लेना पड़ेगा, मुझे पता है कि मुझे x की क्यूब निकालना है। x की क्यूब निकालने के लिए यहाँ पे क्या होगा 1/x लेना पड़ेगा। तो 1/x अगर मैंने लिया यहाँ पे तो आपने बोला कि ये कितना हो गया, यहाँ पे x की क्यूब माइनस 1298 हो गया आपके पास, ठीक है। अब एक बात बताइए, अगर मैं इसको देखूं कि इसका मतलब क्या है, x की क्यूब माइनस 1298 क्या हो जाएगा माइनस 1/x की क्यूब, होगा या नहीं, ठीक है। तो आपने देखा कि यहां पे अगर मैं वैल्यूज को रखूंगा तो ये हो जाएगा x की पावर 7 प्लस 1/x और x क्यूब माइनस 1298, ठीक है। तो आपने देखा कि अगर मैं यहाँ पे 1/x क्यूब रखता हूं इसके मल्टीप्लाई में, तो माइनस तो पहले ही आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 हो जाएगा, x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 हो जाएगा। और यही क्या है, अब हमें क्या निकालना है, देखिए अब हमें क्या निकालना है, सिंपल सा है, x प्लस 1/x इज इक्वल टू 11 है और हमें x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 निकालना है। और आपको पता है x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 कैसे निकलता है, देखिए x स्क्वायर क्या होगा इसका, x स्क्वायर अगर x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर करेंगे तो वो आ जाएगा 1/9, पहले वाले ही क्वेश्चन में देखा था या नहीं देखा था, ठीक है। और अब x की पावर 4 प्लस 1/x की पावर 4 अगर आपको निकालना है तो ये हो जाएगा 1/9 का स्क्वायर माइनस 2 हो जाएगा, 1/9 का स्क्वायर माइनस 2 आपके पास हो जाएगा, ठीक है। अब 1/9 का स्क्वायर माइनस 2 करना है, सिंपल सा, पहले मैं आपको मल्टीप्लाई करके दिखाता हूं। एक ऐसी वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर आपको बताया जाए कि कैसे हम स्क्वायर निकाल सकते हैं। देखिए आपके इस स्क्वायर निकालने का जो लिंक है, जो वीडियो है, ठीक है, कैसे हम जल्दी से स्क्वायर निकाल सकते हैं, उसका लिंक जो है वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। वो वीडियो आप जरूर देखें जिससे आपको जल्दी से आप स्क्वायर निकाल सकें, ठीक है। अब सबसे पहले एक बार मैं सिंपली आपको करके दिखा देता हूं, जैसे हम करते हैं 1/9 और 1/9, ठीक है, 1/9 और 1/9 करते हैं, ठीक है। तो 9 9 81, 1 हो गया, 8 हो गया, 9 1 8 17 हो गया, 1 हो गया, 9 ये हो गया, 10 हो गया आपके पास, सीधा 9 1 1 फिर 9 1 1 हो गया आपके पास। तो 1 9 और 7 16, 1 हो गया, 9 और 1 10 हो गया, 10 और 1 11 हो गया, 1 2 3 3 और 1 4 हो गया, ये हो गया आपके पास 14161। सिंपल सा 1/9 का जो स्क्वायर है वो 14161 आ गया आपके पास, ठीक है। तो आपने बोला कि 14161 में से -2 कर देते हैं और -2 करते ही आपको पता है 14159, और यही क्या हो जाएगा, यहाँ पे वैल्यू रख देंगे और ये हो जाएगा 14159, हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। 14159 क्या हो जाएगा हमारे पास, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए आज की वीडियो में सिर्फ मैंने आपको यही चीजें सिखाई है, देखो एक पैटर्न ही समझाना था आगे, क्योंकि देखिए अलजेब्रा में जो हमारी थ्योरीज है अभी तक जो थ्योरी थी वो कंप्लीट हो गई। अब इनका हमें जो है यूज देखना कि हम इनको अलग अलग तरीके से यूज कैसे कर सकते हैं। तो अब मैं आपको एक क्वेश्चंस के जरिए आपको यूज बताऊंगा कि हमें यूज कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफी। आपको देखिए मैं एक चीज और बता देता हूँ, इसी चैनल पे दिनेश मांझू सर भी पढ़ा रहे हैं, ठीक है, जिनकी टाइम एंड स्पीड की 3 वीडियोज आ चुकी है, ठीक है, उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने आपको अभी बताया कि स्क्वायर कैसे निकालते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मतलब सारी जो प्लेलिस्ट है मैथ्स की अलग अलग वीडियोस की, उसका सारी का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और जो अब हम जो करेंगे वो इसी तरीके से क्वेश्चन के हिसाब से सारी चीजें चलती रहेगी। और देखिए अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है, हमारी जो मेहनत अच्छी लगती है, आपको लगता है कि ये
थोड़ा यूजफुल है हमारे लिए, कुछ जरूर काम आएगा आगे आगे चल के, ठीक है। तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। और थैंक यू सो मच इस चैनल को 1000 सब्सक्राइबर देने के लिए। आज हमारे पास 1000 से ऊपर सब्सक्राइबर हो गए हैं, ठीक है। मैंने एक दिन मतलब स्टेटस भी हमने यूट्यूब पे लगाया था 1000 सब्सक्राइबर के लिए। अभी मैं वीडियो में आपको थैंक यू बोलता हूँ, ठीक है। थैंक यू सो मच इसके लिए, और सब्सक्राइब करना ना भूले, ठीक है। और फिलहाल हमारे पास 1100 सब्सक्राइबर हैं, और मैं विश ये करता हूं कि आप जल्द ही इसको 1200, 1300, 1400 जितना हो सके उतना लोगों तक पहुंचाइए वीडियो को, जिससे वो सब्सक्राइब करें, उनका भी फायदा हो, ठीक है। और हमें भी लगे कि हाँ हमारी मेहनत कहीं काम आ रही है, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफी है। थैंक यू सो मच।